Good morning to one and all present here, and welcome to the wonderful world of English language. Guys, today we will discuss a beautiful paragraph, a visit to a zoo. Last Sunday, I visited Delhi. There, I went to see the zoo. I went there with my uncle. The zoo in Delhi is one of the biggest zoos in Asia. It is situated near the old fort. लास्ट संडे हम दिल्ली विजिट करने गए। वहाँ पर हमने ज़ू देखा। मैं वहाँ पर अपने अंकल के साथ गया था। ये दिल्ली का जो ज़ू है ये एशिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है और यह ओल्ड फोर्ट के पास में बसा हुआ है। As we entered the zoo, first of all, we saw birds. There were many kinds of birds. Some of them were very beautiful and rare. In the beginning, there were water birds and then अदर काइंड्स ऑफ बर्ड्स। जैसे ही हमने चिड़ियाघर में एंटर किया, सबसे पहले हमने वहाँ पर बर्ड्स देखे। हमने वहाँ पर बहुत प्रकार के पंछी देखे। उनमें से कुछ बहुत ही सुंदर और दुर्लभ पंछी थे। शुरू में वहाँ पर हमने पानी के पंछी देखे और फिर हमने दूसरे भी बर्ड्स देखे। वी सॉ डक्स, geese, swans, parrots, cranes, herons, peacocks, and many other birds. Then we saw the wild beasts. There is strong high railing around the enclosure of the dangerous animals. हमने वहाँ पर डक्स, गीज, स्वान्स, पैरट्स, क्रेन्स, हेरॉन्स, पिकॉक्स और बहुत सारे पंछी देखे। हमने वहाँ पर जंगली जानवर भी देखे और वे सब स्ट्रॉन्ग और हाई रेलिंग में थे और वो सारे खतरनाक जानवर थे जो कि पिंजरों में बंद थे। वी सॉ लायंस, टाइगर्स, राइनोज, bears and wolves. We enjoyed an elephant ride also. In a big pond, there were hippos also. Their big mouths were fearful to look at. हमने वहाँ पर लायंस, टाइगर्स, राइनोज, बेयर्स और वुल्फ्स देखे। हमने वहाँ पर हाथी की सवारी भी एंजॉय की। शुरू में हमने वहाँ पर एक बहुत बड़े तालाब में हिप्पोज भी देखी और उनके मुंह जो थे वो बहुत ही देखने में भयंकर दिखाई दे रहे थे। There was a separate enclosure for snakes. Some of them, the snakes looked fearful. There were big crocodiles and alligators. We came back in the evening. हमने वहाँ पर अलग अलग पिंजरों में सांप देखे और कुछ सांप देखने में ही बहुत फेयरफुल दिखाई दे रहे थे। हमने वहाँ पर क्रोकोडाइल्स और एलिगेटर्स देखे और शाम को ये सब देखने के पश्चात हम घर पे आ गए। Really, after watching this, we find that
It was a wonderful paragraph. Thank you, guys.